अगर आपके घर में कोई ऐसा है जिसे सुबह उठते ही लगातार छींकें आती रहती हैं और हमेशा सर्दी की शिकायत रहती है, या एलर्जिक राइनाइटिस की प्रॉब्लम है जिसमें किसी भी चीज़ से एलर्जी की वजह से कंटिन्यूअस छींकें आती हैं और नाक से पानी बहता है, अगर इसका जल्द इलाज न किया जाए तो आगे चलकर एलर्जिक ब्रोंकाइटिस, एलर्जिक अस्थमा हो सकता है। कुछ बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन हैं जिसको लेने से आपकी पुरानी से पुरानी एलर्जिक राइनाइटिस की प्रॉब्लम ठीक हो सकती है। अगर आपको धूल से एलर्जी है तो ब्रोमियम 200 पोटेंसी को हफ्ते में 1 बार लें। इसके साथ ही काली बाइक्रोम 30 डेली दिन में 3 बार लें और नेट्राम्योर 6X की 4 टैबलेट दिन में 3 बार लें।